हेलो फ्रेंड्स। आज मैंने ब्लिंकिट से 15 मिनट में एक कीबोर्ड मंगाया है जो कि मुझे काफ़ी सस्ता पड़ा। और मैंने काफ़ी साइट पे चेक किया, ये कीबोर्ड काफ़ी महंगा मिल रहा था, पर ब्लिंकिट पे मुझे सस्ता भी मिल गया और सेम डे डिलीवर हो गया 15 मिनट में। साथ ही इस कीबोर्ड का रिव्यू भी देने वाला हूँ। ये कीबोर्ड मैंने पहले भी मंगाया हुआ है, तो इस वीडियो का एंड तक देखना, जिससे आपको पता लग जाए कि इसको लेना चाहिए आपको या नहीं लेना चाहिए। मुझे तो ये डील बहुत बढ़िया लगी। तो चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। ब्लिंकिट के बैग से निकालने के बाद मैंने इसको खोला, पहले पैकेट को। उसके अंदर एक बॉक्स निकला। बॉक्स भी बढ़िया क्वालिटी का है वैसे। बॉक्स को खोलते ही कीबोर्ड निकल आया जो एक पॉलीथिन में था। ये एक वायर्ड कीबोर्ड है जो मैंने मंगाया है, और इसमें बैक लाइट वगैरह, आरजीबी लाइट वगैरह नहीं है इसमें। ये एक सिंपल सा कीबोर्ड है डेल की तरफ से, जो कि काफ़ी सस्ता मिल गया है, जो कि एंड में आपको मैं इसका प्राइस बताने वाला हूँ। और इसकी बटन प्रेस करके मैंने देखी, बटन काफ़ी स्मूथ है, बटन कहीं पे भी अटकती नहीं है। और पहले भी मैंने यूज़ कर रखा है इसको, और इसकी 3 साल की वारंटी मिलती है हमें कंपनी की तरफ से, जो कि हम सर्विस सेंटर से क्लेम भी कर सकते हैं। पर मेरा कीबोर्ड बीच में ही 1.5 साल में ही ख़राब हो गया, और मुझे बिल भी नहीं मिला उसका ढूंढने पे भी। और मैंने किसी प्लेटफॉर्म से मंगाया था, वो प्लेटफॉर्म ही भूल गया मैं किस प्लेटफॉर्म से मंगाया था मैंने, ई कॉमर्स के। और ये वाला जो मैंने मंगाया है ब्लिंकिट से मंगाया है, और जो कि सेम डे डिलीवर हुआ 15 मिनट में, आपको मैंने स्टार्टिंग में बता दिया। और इसका प्राइस आपको मैं एंडिंग में बताने वाला हूँ। इसको पहले चेक कर लेते हैं कि ये चल रहा है या नहीं चल रहा है। इसको मैंने अपने लैपटॉप में कनेक्ट किया। मेरे लैपटॉप का कीबोर्ड ख़राब हो रखा है, इसलिए मैंने एक एक्सटर्नल कीबोर्ड मंगाया। और पहले से जो मेरे पास कीबोर्ड ये आप रखा हुआ देख रहे हैं, ये भी डेल का है, पर ये सेकंड हैंड है और बटनें इसकी काफ़ी टाइट है। जैसे टाइपिंग करते टाइम ना मुझे दिक्कत होती है, तो इसलिए मैंने काफ़ी चेक किया यूट्यूब पे। काफ़ी सारे रिव्यू देखने के बाद मैंने ये कीबोर्ड मंगाया, जो कि मैंने पहले भी सारे रिव्यूज़ देख रखे थे। फिर भी मैंने एक बार देखा कि कोई नया मार्केट में अगर कीबोर्ड आया हो तो उसको देख लूँ। तो ऐसा कोई सस्ता मिला नहीं कीबोर्ड जो बढ़िया कंपनी का भी हो और काफ़ी लंबी टाइम तक चल जाए। इसकी 3 साल की वारंटी है, जो कि डेल कंपनी की तरफ से है। ये बहुत बढ़िया चीज़ है। ज़्यादातर कीबोर्ड की आपको 1 साल की वारंटी मिलती है, इसमें आपको 3 साल की मिल रही है वारंटी। और मेरा लैपटॉप भी डेल का ही है, जिसे मैंने चेक किया इसको चला के। और अगर पीछे से मेरे अगर आपको आवाज़ आ रही है, फालतू के साउंड आ रहे हैं, तो आप उसको इग्नोर करें, क्योंकि मैं घर पे ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। जो गली में कुछ ना कुछ बेचने वाले आ रहे हैं, उनकी वजह से ऐसी दिक्कत आ रही है साउंड में। और ये टाइपिंग पे मत जाना मेरी, अभी मैंने टाइपिंग स्टार्ट की है सीखना, तो हारमोनियम की तरह बजा रहा था, उसको इग्नोर करना। वैसे ही इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया है, हल्का भी है काफ़ी। और ये देखो, ब्लिंकिट से मैंने जो ऑर्डर किया था ये 639 रुपये का था, और मुझे पड़ा 526 रुपये का, जो कि मैंने पे किया था। थैंक्स फॉर वॉचिंग।